हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी है वाइट सॉस पास्ता। सबसे पहले हम पास्ता को पानी में बॉईल करेंगे, थोड़ा ऑयल और सॉल्ट डालेंगे और उसको बॉईल होने तक अपनी सारी वेजिटेबल्स हम कट करके रख लेंगे। और उसके बाद घी डालेंगे, उसमें अपनी सारी की सारी वेजिटेबल्स डालेंगे, उसको हल्का सॉफ्ट होने तक भुनेंगे। और उसको भुनने के बाद हम बैटर तैयार करेंगे। उसके लिए घी में थोड़ा मैदा डालेंगे और आपके अपने अकॉर्डिंग चीज़ आप डाल सकते हो, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डालेंगे। उसको मिक्स करेंगे प्रॉपरली। फिर उसके बाद उसमें नमक ऐड करके अपनी सारी वेजिटेबल मिक्स कर देंगे, अपना पास्ता डालेंगे और पास्ता अपना रेडी है।